गाइस आज मैं बताने वाला हूँ एक घरेलू नुस्खा। मैंने यहाँ पर ले लिया है नमक, और नमक लेने के बाद अब मैं इसमें ऐड कर देता हूँ थोड़ी सी हल्दी। तो गाइस हल्दी और नमक को अच्छे से कर देना है मिक्स, और जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए इस तरीके से, उसके बाद आपको करना क्या है, इसको खा जाना है। यानी कि इसकी इस तरीके से आप चम्मच में डाल करके इसको खा जाना है। उसके बाद ऊपर पी लेना है पानी। कितनी भी पुरानी खांसी हो भाग जाएगी।